धीरे करें देखिए भाई मेरा इसको नहा रहा है। नहा लो मिठू, नहा लो, नहाओ। अच्छे से नहाओ मिठू। सबसे पहले यही नहाता है, फिर इसको देखकर इन लोग नहाएंगे, धीरे धीरे करके आएंगे ऐसे करके। मिठू बेटे, मिठू नहाओ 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 नहाओ। इसको हम लोग छोटा बर्तन में इसलिए देते हैं क्योंकि बड़ा बर्तन में दे देंगे तो इन लोग इकट्ठा उस पर जाके दूध
ये मिट्टू, तुम लोग कभी पहचान में भी नहीं आ रहे हो मिट्टू। मेरा टुकटुक कौन है और मेरा बड़कू कौन है, छोटकू कौन है, कोई पहचान में नहीं आ रहा। सब एक जैसे लग रहे हैं। मिट्टू बेटे, मिट्टू, इसमें से दो लोग नहीं नहाए हैं। ये भी नहीं नहाया है और ये भी नहीं नहाया है।
किसको किसको खाना है? कौन खाएगा मिठू? मिठू इसको कौन खाएगा? कौन खाएगा मिठू? इसकी पत्ती को डर रहा है, दो तोड़ दे।
टाकून वाळायचं.